जामुन खाने के 4 अनमोल फायदे। नंबर 1, जामुन में फाइबर होता है जो आंतों के स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद करता है। नंबर 2, जामुन में पॉलीफेनोल्स होते हैं जो हृदय स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद कर सकते हैं। नंबर 3, जामुन के नियमित सेवन से मधुमेह के मरीजों के लिए फायदेमंद हो सकता है। नंबर 4, जामुन में पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट्स पाचन को सुधारने में मदद कर सकते हैं।